अरे इंद्रजीत जी कहाँ है? इंद्रजीत इंद्रजीत जी कहाँ है? चले गए? हाँ अभी गए। अच्छा, क्या रहा बारिश का? बारिश का जी रहा कि ऐसी ढाई ढाई बजे के करीब बारिश आई, हाँ, तो उसके बाद में फिर पानी भर गया है। पानी भर गया था। फिर ये रोड तोड़ यहाँ दी। तो बहुत बारिश हो गई यार। बहुत पानी, देखो बारिश में देखो ये बंदा लगाया था पानी पलंग को। हाँ। पलंग से भी पानी आ रहा था, माँ भी रोक के आए थे। अच्छा, हाँ तो यहाँ पे कोई रोकने को तैयार नहीं है कोई बंदा? मैं रहूँगा। नहीं, और कल से नहीं कोई नहीं? अब कल से क्या, देखो मैंने तो उनसे नो कही, मैंने कि देखो के तो परमानेंट मैंने कि रखो। हाँ, तो बोले कि एक दो दिन रुक जाओ। एक दो दिन, मैंने कि एक दो दिन का क्या मतलब है बताओ। चलो ठीक है, इंतजाम करते हैं सब। हाँ मैंने कि देखो मेरे को जी बताओ कि परमानेंट रोकना चाहो तो परमानेंट में रुक जाऊंगा। ठीक है, क्या लोगे परमानेंट के लिए? आप ही देखो, आपको ही खूब पता है, आप ही देखो कुछ देना है तो नहीं, वो तो इंद्रजीत तो बोल रहे थे कि रोज अलग अलग बंदा रहेगा। कौन? इंद्रजीत जी कह रहे थे रोज अलग अलग बंदा रहेगा। कोई नहीं रहेगा। और नो मान लो कि सिवा मेरे साइड पे इस पे कोई रहेगा और नहीं। इस सबरे लेबर वालों से पूछ लिया और कई जगह से कर लिया, और जी रह नहीं पाएंगे। कैसे कि इनकी दो भैंसें। किनकी? इंद्रजीत की दो भैंस हैं? दो भैंसें इन पे। लड़की जाती है गाजियाबाद, हाँ और एक लड़का है का है गाड़ी लेके दूध का काम करता है, हाँ। और एक एम्बुलेंस वो गाड़ी है हाँ। उसको चलाता है। अच्छा, और अभी और कल नाम रखा जाएगा लाली भैया बड़े बड़े। तो कल आ रहे हैं इंद्रजीत जी? कल नहीं, आएंगे पर ये घंटा दो घंटा लेट आएंगे। अच्छा चलो ठीक। लेट आएंगे बोलिए। बोल गए तुमको? ये तो पानी में यार, नी में तो बहुत पानी भर गया है। हाँ देखो रात को 5 बजे तो सुबह हैं? बहुत पानी भर गया यहाँ। अच्छा, समर चल गई है? समझ तो चल गई। अभी उसमें पानी चलाना पड़ेगा सर सुबह। कैसे? सुबह? हैं? गंदा आ रहा है पानी। पानी गंदा आ रहा है? गंदा आ रहा है। फिर अब थोड़ा सा चलाना पड़ेगा ना। किसके साथ में सामने टेस्टिंग कराई थी?
जो हटे थे वही इंद्रजीत थे और हाँ। वो भी थे, धनीराम भी आ गए थे जो। तो अच्छा ठीक है, तो वो पानी गंदा आ रहा है पूरा? हाँ, बारू आ रही है ना उसमें। तो बालू तो नहीं आनी चाहिए। बालू तो अभी आएगी, कम से कम घंटा आध घंटा नहीं चलेगा जब तक सफा नहीं आएगा पानी। अच्छा, चलना चाहिए उसको। लेकिन वैसे शुरुआत में आती है? हाँ आती है शुरुआत, अच्छा, शुरुआत में आती है। शुरुआत में आती है। तो चला देना चाहिए था इनको। अब नो कह रहे थे कि कल बड़ा बड़ा पाइप बांध के हाँ जब इधर को कर देंगे, इधर को जबरदस्ती नहीं करा था कि इधर को पानी हाँ, आएगा। उधर ही कर देना चाहिए था। हाँ तो इधर को। चलो ठीक है, कल कराएंगे। हाँ कल करें। ठीक। समर चला सकते हो तुम टेस्ट करने के लिए? जनरेटर चलाना पड़ेगा। हाँ चलाओ चलाओ, चलो देखना चाह रहा हूँ।
जनरेटर चला दो, कितना क्या निकल रहा है। से ये कनेक्शन करा है। ये ग्राउंडिंग है। जनरेटर चला दो। आता है जनरेटर चलाना तुम्हें? जनरेटर चलाना आता है? आप चला के देखो। रहने दो, फिर छोड़ो, कल सुबह देखूंगा। हाँ सुबह देख लीजिए। रहने दो, छोड़ दो, जब नहीं आता छोड़ो। अब चक्कर का नवा नवा है ना। हाँ ठीक है, छोड़ दो, मैं कल कर दूंगा। अभी अंधेरा भी हो गया ना, चक्कर ये है। अंधेरा है। एक बल्ब और अंदर होगा। हाँ बल्ब रखा है। हाँ उसको अंदर तुम चला सकते हो, तो अंदर की रोशनी के लिए होगा यहाँ पे। लगा दो उसको, ताला लगा दो। ठीक है, तो भाई परमानेंट रखें तो कितना लोगे? अब देख लो। 4 में बताओ क्या गुजारा चल जाएगा। कितना बताओ तो, तुम्हारा कितना बजट है? मैंने इनसे 9,000 रुपये की बोली थी। 9,000 तो बहुत ज़्यादा है यार। अरे 4 ज़्यादा से ज़्यादा 5 हो जाएगा। हैं देखो देखो, कोई ज़रूरी थोड़ी है, कोई काम पे देखो, रात में तो ना रहना ही है। हाँ। कोई ज़रूरी नहीं है कि कभी इन पे काम है कभी नहीं है। कौन सा? नहीं, रोज चलेगा। नहीं काम तो चलेगा। हाँ 9 से नीचे नहीं आओगे? 8,000 रुपये दे दिए, देख लो आऊँगा ना पे। देखो ना तो देखो परमानेंट ही रहना है। 5,000 5,000 हैं? 5,000 रुपये। चलो ठीक है, ऐसे आपकी मर्जी। यहाँ सोना ही सोना तो है, और क्या करना है बताओ। सोना है तो अब 9 मान लो कि आदमी सोएगा ही नहीं, निकाले ना पे सारा कुछ। अभी तो देखो कोई सामान भी नहीं है, सारा कुछ देखना बाहर ना। रात भी 9 मान लो, मैं हम दो जने सोए ना। मैं क्या रात भी हम 1:30 बजे तक तो हम जगते रहे।